दोस्तों, परिंदों को आपने हमेशा अपने आसपास चहकते हुए देखा होगा, जिनमें ज़्यादातर चिड़िया, कौवा, कबूतर वगैरह देखी होंगी। लेकिन दुनिया में परिंदों की कुछ ऐसी किस्म भी पाई जाती हैं जिनको आपने पहले कभी नहीं देखा, क्योंकि ये दूर जंगलों में रहते हैं। लेकिन आज इस वीडियो में हम आपके लिए ऐसे ऐसे खूबसूरत परिंदे लाए हैं जिन्हें देखने के लिए सचमुच नसीब लगता है। तो दोस्तों, इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। नंबर 11, वोगेल को सुपर बर्ड ऑफ पैराडाइज। इस परिंदे को जन्नत का परिंदा इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये दिखते ही खूबसूरत हैं। ये परिंदा अपने खूबसूरत पंख और बेहतरीन डांस के लिए जाने जाते हैं, जो कि दुनिया में वेस्टर्न गिनी के जंगलों में ही पाए जाते हैं। इस किस्म के परिंदों में फीमेल की पॉपुलेशन बहुत कम होती है। इस ही वजह से मेल परिंदे डांस करके फीमेल को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं। फीमेल के मुकाबले मेल ज़्यादा खूबसूरत होते हैं। सुपर बर्ड ऑफ पैराडाइज लंबाई में करीब 36 सेंटीमीटर और वज़न में 600 ग्राम तक बढ़ते हैं। परिंदों की दुनिया में ये एक ऐसा परिंदा है जिनके पंख अर्ध गोलाकार होते हैं, जिन्हें ये डांस करते हुए खोल देते हैं और एक घेरा बना लेते हैं। नंबर 10, मेडोलिन डक। ये जो डक है, इन्हें दुनिया का सबसे खूबसूरत डक कहा जाता है, जो कि प्यारे से मीडियम साइज़ की होती हैं, जिनकी बेस पर्पल रंग की और चोंच लाल रंग की होती हैं। और इनके पंखों की बात की जाए तो हमें इसमें कई तरह के रंग मिलते हैं, जैसा कि ऑरेंज, ब्लू, गोल्डन, ब्लैक एंड वाइट। इनमें से भी फीमेल के मुकाबले मेल ज़्यादा खूबसूरत होते हैं। ये बड़े बड़े तालाबों में जाना पसंद नहीं करती। अगर इन्हें आपको देखना है तो छोटे से तालाबों में आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। गर्मियों का मौसम आने के बाद ये अपने पंखों को निकाल देते हैं, जिसके बाद वो भी फीमेल के जैसे ही दिखते हैं। इनके इतना खुश दिखने और अट्रैक्टिव कलर की वजह से इन्हें इंग्लैंड में इंपोर्ट किया जाता है। नंबर 9, रेस्पेंडेंस स्क्विटल। ये बर्ड्स बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करने वाले बर्ड्स में से एक हैं, जो कि ड्रैगन किस्म के बर्ड से बिलोंग करता है। इनका जिस्म सब्ज रंग का होता है और इनका पेट लाल रंग का होता है और इनकी चोंच पीले रंग की बेहद छोटी सी होती है। इनकी पूंछ इनके जिस्म से ज़्यादा लंबी होती हैं और इनमें ये भी खासियत होती है कि ये अपनी बड़ी बड़ी आँखों से रात के अंधेरे में भी सब कुछ आसानी से देख सकते हैं। अगर आप इस प्यारे से बर्ड्स को देखना चाहते हैं तो ये मैक्सिको के पहाड़ी जंगलों में देखने को मिलेंगे। नंबर 8, द ग्रेटर सीज ग्रॉस। द ग्रेटर सीज ग्रॉस अमेरिका का सबसे बड़ा परिंदा है, जिन्हें ग्रॉस बर्ड्स के नाम से ही जाना जाता था। सन 2000 से पहले इन्हें एक नॉर्मल परिंदा ही कहते थे, जिन्हें पहले ग्रॉस बर्ड ही कहते थे। लेकिन फिर 2000 के बाद इस परिंदे की एक अलग किस्म बनाई गई, जिन्हें अमेरिका का सबसे ग्रेटर बर्ड माने जाने लगा। फिर बाद में इनका नाम द ग्रेटर सीज ग्रॉस रखा गया। आडल सीज ग्रॉस की पैरों की उंगलियों से लेकर इनकी पूंछ तक सब कुछ नोकीला होता है। इस बर्ड के सामने वाला हिस्सा बड़ा ही अलग और अट्रैक्ट करने वाला होता है। ये अब भी अपने पेट की 2 थैलियों को अंदर बाहर करके फीमेल को अट्रैक्ट करते हैं। हम दावे के साथ कह सकते हैं कि इस तरह का बर्ड शायद आपने कभी देखा हो। नंबर 7, स्कारलेट मकाऊ। इन्हें वन ऑफ द मोस्ट ब्यूटीफुल मकाऊ में से एक माना जाता है। मकाऊ एक तरह की तोते की किस्म है जो बेहद कलरफुल होती हैं। स्कारलेट मकाऊ सेंट्रल और साउथ अमेरिका के जंगलों में ही पाए जाते हैं। ये लाल रंग के होते हैं, जिनके पंखों का कुछ हिस्सा पीले और नीले रंग का होता है। ये दिखने में बहुत खूबसूरत दिखते हैं और बाकी तोतों से ज़्यादा होशियार भी होते हैं। वज़न की बात की जाए तो ये लगभग 1 किलोग्राम तक होते हैं और करीब 99 सेंटीमीटर तक बढ़ते हैं। नंबर 6, मैग्निफिकेंट फ्रीजेंट बर्ड। मैग्निफिकेंट फ्रीजेंट बर्ड, अभी जो आप बर्ड्स देख रहे हैं वो ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल इलाकों में ही पाए जाते हैं। ये दिखने में अजीब तो हैं, लेकिन बाकी आम बर्ड से बेहद अलग हैं। इनके जिस्म से लेकर पंखों तक इनका रंग ब्लैक एंड ब्राउन होता है। इनमें फीमेल के सामने की ओर सफ़ेद रंग होता है और मेल्स में सामने की ओर लाल रंग होता है। मेल फीमेल को अट्रैक्ट करने के लिए अपने लाल वाले हिस्से को बड़ा करते हैं। फीमेल की बात की जाए
तो वो मेल्स के मुकाबले साइज़ में थोड़ी बड़ी होती हैं। इनका वज़न तकरीबन 1.5 किलोग्राम होता है और साइज़ में 45 इंच तक बढ़ते हैं। ये बर्ड्स अपना पेट भरने के लिए समंदर पर मौजूद मछलियों का खुद ही शिकार करते हैं, जिसमें इनकी बड़ी सी चोंच इनके काम आती है। नंबर 5, किंग बर्ड ऑफ पैराडाइज। मेल किंग बर्ड को छोटे परिंदों में सबसे खूबसूरत माना जाता है, इसलिए इस बर्ड को भी किंग बर्ड ऑफ पैराडाइज में शामिल किया गया है। ये प्यारा सा दिखने वाला परिंदा अपनी वायर जैसी पूंछ की वजह से और भी खूबसूरत दिखता है। इस बर्ड के जिस्म पर हमें 3 अलग अलग रंग दिखने को मिलते हैं। इसमें पहला लाल रंग इसके जिस्म का ऊपरी हिस्सा होता है, इससे नीचे वाला हिस्सा नीले रंग का, और इसके पैर भी नीले रंग के होते हैं, जो कि इसे बहुत ही ज़्यादा जचते हैं। अगर आप इस प्यारे से बर्ड को असलियत में देखना चाहते हैं तो आपको इंडोनेशिया में जाना पड़ेगा, क्योंकि ये बर्ड सिर्फ इंडोनेशिया के जंगलों में ही पाए जाते हैं। नंबर 4, लेज़र बर्ड ऑफ पैराडाइज। लेज़र बर्ड ऑफ पैराडाइज, अभी आप जिस बर्ड को देख रहे हैं वो नॉर्दर्न न्यू गिनी के जंगलों में ही पाए जाते हैं, जो कि 32 सेंटीमीटर लंबे होते हैं। इनके पंखों का रंग महरून ब्राउन होता है। जब ये दरख्त पर बैठकर आराम से नजर आते हैं तब ये हमें आम परिंदों की तरह ही दिखाई देते हैं, लेकिन इसकी असली खूबसूरती तो तब दिखती है जब ये अपने पंख पूरी तरह खोल देती हैं। इसमें ये कितने खूबसूरत दिखते हैं ये तो आप आसानी से देख ही सकते हैं। इनकी चोंच इनके जिस्म के रंग से बेहद अलग होती है, जिसका रंग येलो और सफ़ेद होता है, जो कि इन पर ज़्यादा जचती हैं। ज़ाहिर सी बात है, ये परिंदे हैं तो अंडे भी देते होंगे, लेकिन इनके अंडे आम परिंदों से बेहद अलग होते हैं। जितने ये ख़ास बर्ड्स हैं उतने ही ख़ास इनके अंडे होते हैं। इन्हीं के जैसे खूबसूरत होते हैं जिन्हें ये बर्ड्स जंगल के सबसे ऊंचे दरख्त पर रखते हैं, जिसकी मदद से इनके अंडों को दूसरे परिंदों से बचाया जाता है। नंबर 3, विक्टोरियन क्राउन पिजन। ये परिंदा कबूतर की एक खास किस्म है जो कि इंडोनेशिया में पाए जाते हैं। पुराने ज़माने में ब्रिटिश की रानी विक्टोरिया के ज़रिए इस परिंदे का नाम कुछ इस तरह रखा गया है। ये पिजन की दुनिया में आज तक का सबसे खूबसूरत परिंदा है, जिसके सर पर हमें प्यारा सा क्रोम देखने को मिलता है। ये सिर्फ एक कबूतर की ही किस्म है जिसके सर पर हमें प्यारा सा क्रोम देखने को मिलता है, जिसकी वजह से इसे किंग ऑफ पिजन भी कहा जाता है। इनके पंख में बेहद अलग अलग रंग शामिल हैं और इनकी आंखें लाल रंग की होती हैं, जिसके अंदर काले रंग के दाग होते हैं, जो कि इन्हें और भी एलिगेंट लुक देते हैं। नंबर 2, ब्लू जे। ये नीले रंग के परिंदे 1709 की किस्म हैं, जो कि नॉर्थ अमेरिका में ही पाए जाते हैं। ये अपनी ख़ास पंखों के लिए मशहूर हैं। ये बर्ड्स सिर्फ और सिर्फ सॉफ्ट फूड्स, नट्स और सीड्स जैसी चीज़ें ही खाते हैं। ब्लू जे बर्ड्स की दुनिया में सबसे ज़्यादा अग्रेसिव बर्ड्स में से इनके अंडे का रंग भी कुछ हद तक इनके जैसा ही होता है, यानी अंडे ब्लू और ब्राउन रंग के होते हैं, जिन पर ब्राउन रंग के धब्बे भी होते हैं। ये जब अंडे देते हैं तो इनको फूटने के लिए करीब 8 से 12 दिन लग जाते हैं। जब अंडे से बच्चे निकल आते हैं तब वो अपने पेरेंट्स के साथ 1 से 2 महीने तक ही रहते हैं और उसके बाद उनको अपना ख्याल खुद ही रखना होता है। नंबर 1, पीकॉक। मोर दुनिया के सबसे खूबसूरत परिंदों में से एक है, जो कि बहुत ही कलरफुल होता है, जो कि तीतर की फैमिली से बिलोंग करता है। इनकी 3 अलग अलग किस्में पाई जाती है, जिनमें इंडियन पीकॉक, अफ्रीकन कॉम्बो और ग्रीन पीकॉक के नाम से जाने जाते हैं। मोर को एक शाही परिंदा माना जाता है। पीहन जब अपने पार्टनर साथी को चुनती हैं तब वो उनमें सबसे पहले साइज, कलर और क्वालिटी को देखती हैं। इनके खूबसूरत पंखों का रंग ब्लू, ग्रीन और गोल्डन होता है और ये सब मिलकर इनमें आँखों का नक्शा बनाते हैं, जो दिखने में बहुत ही खूबसूरत दिखता है। पीकॉक साल में एक बार अपने पंख गिराता है। पीकॉक अपने पार्टनर से लॉयल और फेथफुल होता है। इनमें नीला, लाल और सफ़ेद रंग दिखने में मिलता है, लेकिन इनके पंखों के लिए शिकार करने की वजह से इनकी पॉपुलेशन कम होती जा रही है, जो कि बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है।
तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही। आपको इस वीडियो में सबसे ज़्यादा खूबसूरत और अमेजिंग बर्ड्स कौन सा लगा हमें कमेंट में ज़रूर लिख कर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, और ऐसी लेटेस्ट वीडियो के लिए साथ ही बेल पर प्रेस करके ऑल का ऑप्शन ज़रूर सिलेक्ट कीजिए। बने रहे दोस्तों हमारे चैनल के साथ। शुक्रिया।